कुत्ते वफादार होते हैं, ये हम सभी जानते हैं। ऐसी ही घटना देखने को मिली ब्राजील के एक हुंडई कार के शोरूम में, जहां पे सेल्समैन के रूप में एक कुत्ते को रखा गया है। जी हाँ, इस कुत्ते का नाम है टक्सन प्राइम। और खास बात यह कि इस कुत्ते का काम ग्राहकों को देखभाल से लेकर उनसे बातचीत करना है। जी हाँ, और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मैं ऐसे ही वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहूं। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।